हेलो, मेरा नाम आफ्ताब खान है और हमको सर्वाइकल पेन था। आज ये सर्वाइकल पेन हमको तकरीबन 1 साल से था और ये हम बहुत जगह पे इलाज करवाए जिससे सही नहीं हो पाया। तो हमको पता चला कि यहाँ पर राकेश पांडे जी एक डॉक्टर हैं कायरोप्रैक्टिस का। तो हम यहाँ पर आए और इनसे हम ट्रीटमेंट लिए। हमको मतलब इतना झंझनाहट था कि ये पूरा हाथ और सब झंझना रहा था, ये बैक पेन हो रहा था और ये पूरा इसमें झंझनाहट था। 1 साल से तक कभी इसमें उतना वजन नहीं उठा पाते थे। तो यहाँ आए, इनसे ट्रीटमेंट लिए और आज हम बिल्कुल बहुत अच्छे हैं। अगर आप में से किसी को इस तरह का प्रॉब्लम हो तो एक बार यहाँ जरूर है। बोलो जी।